जिंजर, रेड चिली, हल्दी, मेयोनीज, चना मसाला, नमक, गरम मसाला, जीरा और धनिया, और इसको फ्राई करने के लिए ऑयल। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले हम 2 चम्मच ऑयल डालेंगे। ऑयल को थोड़ा गर्म होने देंगे। अब हम इसमें जीरा डालेंगे। अब इसमें धनिया डालेंगे और इसको थोड़ा सा फ्राई कर देंगे। अब हमारा ये फ्राई हो चुका है। अब हम चॉप्ड अनियन डाल देंगे, 2 कटे हुए चॉप्ड अनियन। थोड़ा सा ही करना है हमें इसे प्याज को। अब इसमें हम डाल देंगे जिंजर, अब हम इसमें नमक डालेंगे स्वाद अनुसार अपने, गरम मसाला थोड़ा सा आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच हरी मिर्च, अब हम इसमें मैश्ड आलू डालेंगे। अब हमारे आलू मैश हो चुके हैं। अब हम इसमें व्हाइट चने डाल देंगे और इसको भी मिक्स कर देंगे। अब ये हमारे मिक्स हो चुके हैं। अब इसे हम ठंडा होने रख देंगे थोड़ी देर के लिए, 5 मिनट के लिए। अब इसमें हम चना मसाला डाल देंगे। अब हम इस पाव को काट लेंगे और इसमें फिल कर देंगे जो हमने मसाला बनाया है। हमने मसाला बनाया है पाव को इसमें डाल देंगे पाव में। इस तरीके से सभी भर लेंगे हम। ऑयल डाल दो। अभी हमने सभी बनाकर रख लिए हैं और थोड़ा सा पैन पर ऑयल डालेंगे। अब पैन पर ऑयल डालेंगे, थोड़ा सा इसको फ्राई करने के लिए रोस्ट करेंगे थोड़ा सा। तेल को गर्म होने देंगे थोड़ा सा। अब हमारा तेल जो वो गर्म हो चुका है। रेसिपी बनकर तैयार हो चुकी है। आप इसको ज़रूर ट्राई करें और मुझे बताइए रेसिपी आपको कैसी लगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।